फैम के साथ पिकनिक करें। वाह, ग्रेट आइडिया पापी। बच्चों, पहले नाश्ता कर। बनी, तुम जूस ला दो। जी मामा, मेन ब्रेड टोस्ट करता हूँ। गुड जॉब। देखो पुही, वाह कितनी कलरफुल है। फैमिली टाइम बेस्ट होता है। डोंट वरी, हम ढूंढ लेंगे। टीम वर्क करो। मैं यहाँ चेक कर, यहाँ है। ये थैंक यू पपी। देखा, फैमिली साथ हो तो सब फैमिली बेस्ट था। हाँ, फैमिली के साथ सब अच्छा लगता है। अल्लाह का शुक्र। कल फिर एडवेंचर